ये देखो कैसे लड़ रहे हैं, ये देखो ऐसे क्यों लड़ते हैं यार, ये देखो ये देखो ये देखो ये देखो, मतलब ये जो है जैसे ये वाला कबूतर जैसे उसकी क्या सरहद में जाता है, कुछ एरिया में जाता है, फौरन फाइट शुरू हो जाए। अब ये देखो उनकी देखो आ रही है, ये जो गनम आती है ना, जब इनकी गनम आती है ना सरहद में तो ये मारते हैं। ये देखो ऐसे कुछ है। देखिए कोई भी किसी की सरहद में जाएगा तो भैया फिर रखा बवाला रखा है, ठीक है। और एक चीज़ और भी है कि भाई यूट्यूब हमारे क्या नाम वीडियोस को भाई थोड़ा प्रमोट करिए, प्लीज़ प्रमोट आवर वीडियोस यूट्यूब प्लीज़, आई रिक्वेस्ट टू यू, bring more and more subscribers, bring more and more viewers, okay? Each and every video will go and hit the millions, okay? In a few days reach millions, okay? Do like, support and subscribe and share with your friends.